हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। टेलीविजन का सबसे पॉपुलर और हिट शो जल्द ही कलर्स पर शुरू होने वाला है। हर किसी को इस शो का इंतजार है। अगर आप अभी तक नहीं समझे तो बता दें कि हम टेलीविजन के टॉप रेटेड शो बिग बॉस की बात कर रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ ग्रिल और मैं हूं नेहा आनंद। टीवी शो बिग बॉस का सीजन 13 जल्द ही शुरू होने वाला है और पहले की तरह इस बार भी बॉलीवुड के भाईजान यानी कि सलमान खान ही इस शो को होस्ट करेंगे। शो को सक्सेसफुल बनाने के पीछे सलमान खान का बहुत बड़ा हाथ होता है। सलमान का होस्ट करने का स्टाइल दर्शकों को बेहद पसंद आता है। सुनने में आया है कि इस बार की सीजन में कई बड़े बदलाव दर्शकों को देखने को मिलने वाले हैं। शो में टीवी और बॉलीवुड के कई दिग्गज सितारे भी शामिल हो सकते हैं। हाल ही में सोशल मीडिया पर कुछ नाम सामने आए हैं जो बिग बॉस के इस सीजन में नजर आ सकते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये 7 सेलिब्रिटी इस बार बिग बॉस के सीजन 13 में शामिल होंगे और इन्होंने बिग बॉस 13 का कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर लिया है। वो 7 नाम हैं: बॉलीवुड की एक्ट्रेस मुग्धा गोडसे, टीवी एक्टर सिद्धार्थ शुक्ला, मॉडल और एक्ट्रेस महिका शर्मा, बॉलीवुड में अपनी जबरदस्त एक्टिंग का जादू चलाने वाले चंकी पांडे, एक्टर राजपाल यादव, देवोलीना भट्टाचार्य जी और उदित नारायण के बेटे आदित्य नारायण। लेकिन देवोलीना भट्टाचार्य जी ने हाल ही में बिग बॉस के सीजन 13 में जाने की खबरों को झूठा बताया है, पर उनका नाम चर्चा में है और हो सकता है कि उनको शो में देखा जाए। बिग बॉस सीजन 13 में कौन कौन शामिल होगा और कौन कौन नहीं, ये अभी फाइनल नहीं हुआ है। जो लिस्ट सामने आई है उसको भी फाइनल नहीं बताया जा रहा। अब देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि सामने आए नामों में से कौन बिग बॉस के सीजन 13 में नजर आएंगे। क्या पिछली बार की तरह बिग बॉस का सीजन 13 भी हिट होगा? अब मुझे यानी नेहा आनंद को दीजिए इजाजत। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।